हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल चीकी धमाका में। आज हम 29 दिसंबर 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड किसे दिया गया है? तो किसे दिया गया है? महेंद्र सिंह धोनी को दिया गया है। आईसीसी ने आईसीसी अवार्ड्स की घोषणा करते हुए भारत के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को दशक के बेस्ट स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड से नवाजा। ये अवार्ड उन्हें 2011 में एक टेस्ट मैच के दौरान इंग्लैंड के बल्लेबाज इयान बेल को रन आउट होने के बावजूद वापस बुलाने के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला स्टेडियम में किसकी 6 फुट लंबी प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो किसकी किया गया है? अरुण जेटली की दिल्ली के फिरोज शाह कोटला स्टेडियम में 6 फुट लंबी प्रतिमा का अनावरण किया गया है। पूर्व वित्त मंत्री और डीडीसीए अध्यक्ष अरुण जेटली की प्रतिमा का अनावरण नई दिल्ली में अरुण जेटली स्टेडियम में उनकी 68वीं जयंती पर किया गया है। मूर्ति 6 फुट लंबी है और इसकी कीमत कितनी है? 15 लाख रुपए और इसका वजन कितना है? 800 किलोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इनोवेटिव टीचर ऑफ द ईयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो किसे सम्मानित किया गया है? प्रभाकर उपाध्याय को इनोवेटिव टीचर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हाल ही में प्रभाकर उपाध्याय को एक सॉफ्टवेयर कंपनी एजुनकस्ट टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड नोएडा द्वारा कोरोना काल में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अतुलनीय कार्य करने हेतु आईटी गुरु 2020 से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस खिलाड़ी को ऑस्ट्रेलियन हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? तो किस खिलाड़ी को किया गया? जॉनी मुलाक को ऑस्ट्रेलियन हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 4 मैचों की टेस्ट सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेला जा रहा है। जॉनी मुलाक को हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। वे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले पहले स्वदेशी खिलाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जैसे महत्वपूर्ण दस्तावेजों की वैधता को कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो कब तक के लिए बढ़ाया है? 31 मार्च 2021 तक। कोरोना वायरस के मद्देनजर सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने ड्राइविंग लाइसेंस और वाहनों के पंजीकरण प्रमाण पत्र से जुड़ी महत्वपूर्ण घोषणा की है। मंत्रालय ने गाड़ी से जुड़े अहम दस्तावेजों की वैधता को 31 मार्च तक के लिए बढ़ा दिया है। इस तरह अब जिनके ड्राइविंग लाइसेंस के साथ साथ गाड़ी के रजिस्ट्रेशन के कागजात, गाड़ी और परमिट और फिटनेस सर्टिफिकेट की वैधता खत्म हो रही थी, तो अब उसे 31 मार्च तक वैध माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 28 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र के संगोला से पश्चिम बंगाल के शालीमार तक किसको हरी झंडी दिखाई? तो किसको दिखाई है? 100वीं किसान रेल को। किसान रेल में फल, सब्जी, दूध, मछली यानी जो भी जल्दी खराब होने वाली चीजें हैं वो पूरी सुरक्षा के साथ एक जगह से दूसरी जगह पहुंच रही है। किसान रेल सेवा देश के किसानों की आमदनी बढ़ाने की दिशा में बहुत बड़ा कदम है। इससे खेती से जुड़ी अर्थव्यवस्था में बड़ा बदलाव आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की नौसेना ने दक्षिण चीन सागर में भारत के साथ 2 दिवसीय नौसैनिक मार्ग अभ्यास पैसेज का समापन किया है? तो किसके साथ किया है? वियतनाम देश की नौसेना ने दक्षिण चीन सागर में भारत के साथ 2 दिवसीय नौसैनिक मार्ग अभ्यास पैसेज का समापन किया है। 27 दिसंबर को भारतीय नौसेना के युद्धपोत ने वियतनाम के बीच समुद्री सहयोग और संपर्क को बढ़ावा देने के प्रयासों के तहत दक्षिण चीन सागर में वियतनामी नौसेना के साथ पैसेज अभ्यास शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय U20 आइस हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ हुआ है? तो कहाँ हुआ है? काजा में। राष्ट्रीय U20 आइस हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन काजा में हुआ है। आदिवासी लाहौल और स्पीति जिले में 27 जनवरी से पहली बार अंडर 20 राष्ट्रीय आइस हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन किया जाएगा। 3720 मीटर की ऊंचाई पर बने रिंक में एक आइस हॉकी प्रशिक्षण शिविर शुरू हुआ है, जिसमें 8 से 20 वर्ष की आयु के छात्र भाग ले रहे हैं। यह दूसरी बार है कि काजा में एक आइस हॉकी प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है, जिसमें 165 छात्रों का राष्ट्रीय स्तर के कोच अमित बेरवाल के तहत प्रशिक्षित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनता दल यूनाइट के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त है? तो कौन नियुक्त है? आरसीपी सिंह। जनता दल यूनाइट के नए अध्यक्ष आरसीपी सिंह नियुक्त है। बिहार का मुख्यमंत्री और जेडीयू का राष्ट्रीय अध्यक्ष दोनों भूमिका एक साथ निभाना आसान नहीं था, इसलिए नीतीश कुमार ने आरसीपी सिंह के नाम का प्रस्ताव रखा और फिर बाकी सदस्यों ने इसका समर्थन किया। आरसीपी सिंह का पूरा नाम रामचंद्र प्रसाद सिंह है। वे बिहार से जेडीयू कोटे से राज्यसभा सांसद हैं। नीतीश के जिले नालंदा में के रहने वाले आरसीपी सिंह पहले यूपी कैडर में आईएएस अफसर थे। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, इज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधार में किस राज्य ने 6ठा स्थान हासिल किया है? तो किस राज्य ने किया है? राजस्थान। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधार में राजस्थान ने 6ठा स्थान हासिल किया है।
राजस्थान ने वित्त मंत्रालय के अधीन वे विभाग द्वारा निर्दिष्ट ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधारों को सफलतापूर्वक कर लिया है। इस लक्ष्य को पूरा करने के बाद राजस्थान को कई लाभ मिलेंगे। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधारों को पूरा करने के बाद राजस्थान अब खुले बाजार सुधार के माध्यम से 2731 करोड़ रुपए के अतिरिक्त फंड्स के लिए योग्य माना जाएगा। राजस्थान से पहले तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और कर्नाटक ने इन सुधारों को पूरा किया है। तो दोस्तों ये थे आज के 10 टॉप मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें यूं ही सपोर्ट करते रहिए जिससे हम आपके लिए और अच्छी वीडियो लाते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।